भारतीय जनता पार्टी कडून लोकसभा निवडणुकीच्या लोकसभा मतदारसंघासाठी तयार करण्यात येणाऱ्या जाहीरनामा पोर्टल आज उद्घाटन संपन्न झालंय विनय सहस्र बुद्धे यांच्या हस्ते हे उद्घाटन संपन्न झालंय भारतीय जनता पार्टीने पुरे देश मे लोकसभा केली तयारी करण्या का काम कि महिनो चलाया आहे उसी क्रम में आज ठाणे लोकसभा के लिए जो घोषणा पत्र इनको संकलित करने का काम हमने प्रारंभ किया है जिसके लिए एक पोर्टल बनाया बनाया गया है और उसका लॉन्चिंग आज हमारे थाने शहर जिले के अध्यक्ष संजय बाघुले जी के हाथों और हमारे सारे अन्य बड़े बड़े नेता जिसमें हमारे संयोजक संजीव जी नाईक हमारे विधायक निरंजन जी नावखरे बहुत सारे नेता है इनके क्षेत्रों के जो नागरिक हैं वो अपने सुझाव बड़ी शिद्दत से तत्परता से पार्टी तक पहुँचाएंगे जिसके आधार पर पार्टी अपना था लोकसभा क्षेत्र का घोषणा पत्र बनाएगी इसका उद्देश्य क्या है इसका उद्देश्य लोगों तक देखो जनतांत्रिक पद्धति से जन भागीदारी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हमेशा जन भागीदारी पर बल देते आए हैं और पार्टी ने ये 2014 में भी किया 19 में भी किया हम लोगों को ही पूछते हैं क्योंकि ये पार्टी आखिरकार लोगों की पार्टी है ये नागरिकों ने बनाई हुई पार्टी है तो नागरिकों से रूमर होना उनसे उत्तर दिशा में मीरा भयंदर ठाणे और नवी मुंबई में और इसलिए हम यह भी चाहेंगे कि मुंबई महानगर प्रदेश विकास प्राधिकरण भी इन महानगर निगमों पर अधिक बल दे उस पर अधिक फोकस करें और यहाँ की जनता की जो आकांक्षाएं रहती है उसका सम्मान एक मिनट सर प्लीज सर हमी पोर्टल है उसके माध्यम से हम सारे लोगों तक पूछ रहे हैं उसी का नतीजा ये होगा कि जो तो हमारा घोषणा पत्र बनेगा वो जन भावना का एक हाँ बिल्कुल ऑनलाइन कोई भी उसका यू आर एल बता दे रहे